बच्चों हम लोग आगे के वर्ड्स पढ़ लें। अभी आपने पढ़ा ना ये साउंड ऑफ ए की साउंड से वर्ड्स AN AT। अब पढ़ेंगे हम लोग AT एट। ये देखिए 2 लेटर वर्ड्स हैं ये, इसमें 2 लेटर है ना 1 2, और इधर ये सब 3 लेटर वर्ड्स हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। AT एट, BAT बैट, FAT fat, MAT mat, PAT pat, RAT rat, SAT sat। एक बार फिर से पढ़िए। AT at, BAT bat, FAT fat, MAT mat, PAT pat, RAT rat, SAT sat। ओके, अब नेक्स्ट आइए वर्ड पर। AP ऐप, AP ऐप, CAP कैप, GAP गैप, MAP मैप, NAP नैप, RAP रैप, TAP टैप। एक बार फिर से पढ़िए। AP ऐप, CAP कैप, GAP गैप, MAP मैप, NAP नैप, RAP रैप, TAP टैप। ओके, चलिए नेक्स्ट वर्ड पर आते हैं। AR आर, AR आर, CAR कार, FAR फार, JAR जार, PAR पार, TAR टार, WAR वार। ओके, रिपीट करिए इसे एक बार और। AR आर, CAR कार, FAR फार, JAR जार, PAR पार, TAR टार, WAR वार। ओके बच्चों, आप इसे कई बार पढ़ेंगे ना, इसको बार बार पढ़ेंगे तो आपको ये पढ़ना आ जाएगा। ओके, अब इसी से रिलेटेड एक्सरसाइज है, चलिए इसे भी कर लेते हैं। पेज नंबर 5, पेज नंबर 5 ये है ना, इसको निकालिए। चलिए इससे रिलेटेड जो एक्सरसाइज है साउंड ऑफ ए से, इसे आप बुक में ही करेंगे। ओके, तो चलिए देखिए इसे, पेज नंबर 5 ओपन करिए और इधर देखिए लिखा हुआ है ना, सी द पिक्चर बिलो। नीचे की पिक्चर को देखो एंड फिल इन द ब्लॉक्स। ये देखिए ब्लॉक्स बने हुए हैं ना, ये ब्लॉक्स, इनको आपको फिल करना है। ठीक है, फिल करेंगे। एंड फिल इन द ब्लॉक्स विथ मिसिंग वॉवेल। आपको इसमें से जो वॉवेल मिसिंग है उसी को फिल करना है। ओके, वॉवेल तो आपको पता ही ना, इससे पहले आपने पढ़ा है। वॉवेल 5 होते हैं, AEIOU, और आज हम लोग साउंड ऑफ ए पढ़ रहे हैं। ओके, तो चलिए ये पिक्चर देखिए यहाँ पर। ये देखिए रैट है, 2 रैट है ना, एक ब्लैक है और एक वाइट। तो यहाँ पर चलिए ये पढ़ते हैं हम लोग, सेंटेंस पढ़ेंगे और जो इसमें वॉवेल मिस है ब्लॉक में हमें फिल करना है। ओके, पढ़ना स्टार्ट करते हैं। BL आ, ए लिखा हुआ है ना, ये इसको पढ़ेंगे आ BL। अब यहाँ पर देखिए ए फिल करेंगे। क्या फिल करेंगे हम? ए। इसको यहाँ पर आप ए फिल करिए। BLACK ब्लैक, RA फिर से A, RAT रैट, IS is RUNNING रनिंग। रनिंग मीन्स दौड़ रहा है।
running, AFTER, after a white, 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 RAT, rat. A black rat is running after a white rat. सफ़ेद चूहे के पास के पीछे एक काला चूहा भाग रहा है ना। तो बच्चों इसमें आपको ए फिल करना है, RAT रैट, ए फिल करिए। फिर फुल स्टॉप, THE द, WHITE वाइट, वाइट मीन सफ़ेद, RAT रैट, फिर से आपको ए फिल करना है। ओके। IS FAT फैट, FAT फैट, फैट मीन्स मोटा। द वाइट रैट इज फैट, जो सफ़ेद चूहा है वो मोटा है ना। IT, अब नेक्स्ट आइए सेंटेंस पर। IT इट, IS इज, WEARING वेयरिंग, HAT हैट, उसने क्या पहना हुआ है, हैट। क्या पहना हुआ है, हैट ना। वाइट रैट ने क्या पहना है, हैट। इट इज़ वेयरिंग अ हैट। THE द, BLACK ब्लैक, RAT rat, JUMPS jumps, JUMPS jumps, INTO2 into a VAN van। जो ब्लैक रैट है, द ब्लैक रैट जम्प्स इनटू अ वैन। देखिए जंप कर रहा है ना ये वैन में, वैन के अंदर जाने के लिए देखिए जंप कर रहा है। नेक्स्ट MAN मैन, IS इज, DRIVING ड्राइविंग, THE द, VAN van। ओके। अ मैन इज ड्राइविंग द वैन, मैन देखिए ड्राइव कर रहा है ना वैन को। ओके। नेक्स्ट FAT फैट, FAT फैट मीन्स मोटा। ये देखिए फैट है ना। अ फैट मैन इज, IS इज, WAITING वेटिंग, वेटिंग, FOR फॉर, FOR, THE द, VAN वैन। आपको सारे ब्लॉक्स में ए फिल करना है बच्चों। ओके। इसको आप रीड भी करोगे और फिल भी करोगे। ओके। अब एक्सरसाइज बी भी देख लीजिए और इसे भी कर लीजिए आप। देखिए यहाँ पर एक गर्ल है, गर्ल ने क्या पहना हुआ है, हैट। तो THE द, GIRL गर्ल, HAS हैज़ अ हैट। गर्ल के पास क्या है, हैट ना। तो आपको ऐसे H बनाना है, H, स्मॉल h, AT, हैट। फुल स्टॉप, जब सेंटेंस कंप्लीट होगा तो फुल स्टॉप आपको लगाना है। ओके। THE द, MAN मैन, THE द, MAN मैन, HAS हैज़ अ, ये क्या है बच्चों, कैट, CAT कैट। आपको स्मॉल c, A और T बना देना है, फुल स्टॉप। नेक्स्ट पे देखिए थर्ड नंबर पे, THE द, BOY बॉय, HAS हैज़, द बॉय हैज़, द बॉय हैज़ अ, क्या लिया हुआ है हैंड में, द बॉयज हैज़ अ बॉल। क्या लिया हुआ है, बॉल। चलिए बी बनाइए। आपको पहले स्मॉल B, ALL बॉल, फुल स्टॉप। ओके। अब नेक्स्ट फोर्थ पे देखिए, I क्या बना हुआ है ये, IHAVE हैव, I हैव अ, इसके पास क्या है, बैट।
क्या है बच्चों? बैग। आई हैव अ बैग। फिर से आपको स्मॉल बी बनाना है, फिर ए बनाना है और टी, BAT बैट, फुल स्टॉप। ओके बच्चों, तो आप ये एक्सरसाइज कर लीजिए और साउंड ऑफ ए से जो वर्ड्स पढ़ाए हैं उसे भी आप बार बार रीड करेंगे। ओके बच्चों, ओके, हैव ए नाइस डे।